एक और गलती करते हो आप लोग। प्रेतराज पेड़ के पास में रात्रि में अगर परिक्रमा दें तो कोई अगर आवाज कर रहा हो, कोई पीछे से तुम्हारा नाम लेकर बुला रहा हो, कई लोगों ने हमें बताया कि महाराज जी हमारे नाम की आवाज आती है, हम पेड़ के पास जाते हैं तो कोई दिखाई नहीं देता। तो देखो वहां पर लाखों करोड़ों प्रेत बंधे हैं, तो परिक्रमा देवें तो मुड़कर पीछे की तरफ ना देखें। कहां ना देखें? पीछे की तरफ मुड़कर ना देखें। अगर कोई आपके नाम से आवाज भी दे तब भी मंदिर से सीधा उतर आवे और हाथ पांव धो करके घर को जावे। यह नियम है प्रेत रोगियों के लिए।